औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। यूट्यूब चैनल बहरोज़ ऑफिशियल में आप लोगों को वेलकम कहता हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है, आज एलडीसी के टैपिंग टेस्ट स्टार्ट हुए हैं। मे भी हो सकता है स्टेनोटाइपिस्ट के भी आज टेस्ट हों, लेकिन मुझे अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन स्टेनोटाइपिस्ट के हवाले से नहीं मिली। एलडीसी के हवाले से काफ़ी सारे हमारे कैंडिडेट्स जो है वो टैपिंग टेस्ट दे के आए हैं, उनका एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। ये एक्सपीरियंस शेयर करने का मकसद क्या है? एक्सपीरियंस शेयर करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि आप लोगों को जिनके अभी टाइपिंग टेस्ट रहते हैं वो अलर्ट हो जाएँ और अपना एक्सपीरियंस जो है अटेंशन रहें कि आप लोगों ने आगे क्या करना है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और अगर आपने हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है तो हमारी वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया। वेबसाइट पे आएँ, वहाँ व्हाट्सएप का बटन बना हुआ है, व्हाट्सएप को ज्वाइन करें। अच्छा दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोगों को मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जो टाइपिंग टेस्ट हो रहा है वो टाइपिंग मास्टर 12 पे हो रहा है। ठीक है जी, टाइपिंग मास्टर 12। टाइपिंग मास्टर 12, 11, 7, 6 इसका कोई कंसेप्ट नहीं है। सारों का मोनोग्राम एक ही होता है। बस बाहर से इनका लोगो चेंज हो जाता है, व्यू चेंज हो जाता है, बाकी हर चीज़ें जो होती है ये अपनी परेशान नहीं होना कि आपके पास टाइपिंग मास्टर 7 है या 10 है और वहाँ पे 12 इस्तेमाल। एक ही चीज़ है, खाना ऊपर शो हो रहा होगा, नीचे आपने लिखना होगा। ठीक है, तो आप लोगों ने इस चीज़ को लेकर तो बिल्कुल परेशान नहीं होना जी कि टाइपिंग मास्टर 12 इस्तेमाल हो रहा है। ये अच्छी बात है क्योंकि आप लोग तैयारी कर रहे हैं टाइपिंग मास्टर पे। ऑनलाइन उन्होंने टेस्ट नहीं लिया तो ये बहुत अच्छी बात है, वेल एंड गुड हो गया। हमने ये सुना था कि मे बी ऑनलाइन होगा क्योंकि एनटीएस ने भी अभी स्टिल करंट जो है ना टेस्ट लिए हैं, ऑनलाइन लिए हैं, तो पीपीएससी ने भी ऑनलाइन लिए थे, तो मे बी ये कि कंसेप्ट एक होता है इंसान के जहन में। बहरहाल ये आप लोगों के लिए बेहतर है कि टाइपिंग मास्टर हो गया क्योंकि तमाम तर लग पड़ जाए ना टाइपिंग मास्टर पे तैयारी कर रहे हैं। अच्छा, ये हो गया। सेकंड हो गया जनाब कि आप लोगों ने जो टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों ने इंतहाई घटिया कीबोर्ड इस्तेमाल करना है क्योंकि जो सेंटर्स में कीबोर्ड हैं वो बिल्कुल गए गुजरे हैं, क्योंकि वो लैब्स में होते हैं, उनकी केयर इतनी ज़्यादा होती नहीं है, सफाई सुथराई होती नहीं है, डस्ट वगैरह सारी उनमें घुसी होती है और बटन बड़े सख्त हुए पड़े होते हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने इसको लाजमी फॉलो अप करना है। अच्छा, जो पैराग्राफ आ रहे हैं वो इस पैराग्राफ टोटली अगर देखे जाएँ तो आसान है, लेकिन उनमें जो वर्ड इस्तेमाल किए जा रहे हैं ना वो लंबे-लंबे वर्ड हैं ना, यानी कि लॉन्ग वर्ड्स होते हैं, जिस तरह की अभी टेक्नोलॉजी, ठीक है, एनवायरमेंटल और ब्रॉडकास्टिंग, इस तरह के लफ्ज़ जो है ना ज़्यादा इस्तेमाल होते रहे हैं। ठीक है जी, गवर्नमेंट या इस तरह के जो लंबे इन्फोर्समेंट, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ठीक है। तो टॉपिक जो है ना पैराग्राफ्स के, वो एक तो गवर्नमेंट्स की पॉलिसीज़ पे ज़्यादा आ रहे हैं, दूसरा एफआईए का जो है, एफआईए के हवाले से आ रहे हैं पैराग्राफ। ठीक है, उन पे आप लोगों ने देख लेना है। एफआईए के जो मखसूस लफ्ज़ हैं बड़े, जैसे इन्वेस्टिगेशन, क्राइम, साइबर क्राइम और इस तरह के जो अल्फाज हैं वो उनकी आपने प्रैक्टिस कर लेनी है। ठीक है, तो बाकी जो रिज़ल्ट की बात है, रिज़ल्ट तो ज़ाहिर सी बात है टाइपिंग टेस्ट का वो ऑन द स्पॉट उसी टाइम ही आप लोगों का आ जाता है। ठीक है, रिज़ल्ट में तो कोई वेटिंग नहीं होती क्योंकि आप लोगों ने जैसे इंटर प्रेस करना है आपका रिज़ल्ट सामने आ जाएगा कि आपकी कितने वर्ड पर मिनट स्पीड बनी है। अच्छा, अब जो मेन चीज़ है कि कितने वाला पास होगा, कितने वाला फ़ेल होगा टाइपिंग टेस्ट में, ये मैंने पहले भी ऑलरेडी एक वीडियो में बताया था कि टाइपिंग टेस्ट के लिए जो रिक्वायरमेंट है वो अटल है। ठीक है, फिक्स है। आप लोगों ने 30 वर्ड पर मिनट से एक भी मिनट डाउन नहीं करना। लेकिन एक और चीज़ भी आपने याद रखनी है, ऐसा ना हो कि 30 वर्ड पर मिनट स्पीड हो और आपकी एक्यूरेसी हो जनाब 80-85, तो भी आप फेल तस्वर किए जाएंगे। एक्यूरेसी का क्या मतलब होता है? एक्यूरेसी मीन्स कि आपने गलतियां कितनी की हैं। अगर आप 90% से अबव होंगे तो आपके क्लियर होने के चांस हैं, यानी कि आपको इंटरव्यू पे वो बुला सकते हैं। अगर 90% से आपकी कम है एक्यूरेसी, 89 भी है, तो इट्स मीन कि आपने गलतियां की हैं। अब गलतियां कौन कौन सी? गलतियां बार बार मैं ग्रुप में भी आप लोगों को बता रहा हूँ कौन सी गलतियां आप कर रहे हैं, आपको वीडियो में भी ऑलरेडी बता दिया है कि नंबर 1 पे जो एक समझ लें कि आपका सबसे बड़ा जो दुश्मन है वो बैक स्पेस है। चाहे वो वर्ड को काट रहा हो चाहे ना काट रहा हो, आपने उसको प्रेसिंग नहीं करनी। आप जितनी दफ़ा उसको दबाएंगे, टैपिंग मास्टर में टुक टुक की आवाज़ आती है, आपको पता है। अगर तो वर्ड के अंदर हो तो फिर तो वो वर्ड को काटना शुरू कर देता है। ठीक है, लेकिन जैसे ही वर्ड ख़त्म हो जाएगा तो फिर टुक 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 की आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। वो टुक टुक आपकी एक्यूरेसी को डाउन करने वाली टुक टुक है, ये अपने जहन में रखिए। ठीक है, क्योंकि
ٹیپنگ ماسٹر کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ کچھ کر کے بیٹھا ہے، ابھی یہ بیک سپیس دبا رہا ہے. بیک سپیس جتنی دیر آپ دباتے جائیں گے، کوئی فارمولہ ہوتا نا بیک ایکوریسی چیک کرنے کا، یعنی کہ لائیو ایکوریسی ہوتی، تو میں آپ کو دکھاتا کہ کس طرح سے بیک سپیس پریس کرنے کے بعد آپ کی ایکوریسی ڈاؤن ہوتی ہے. تو آپ لوگوں نے بیک سپیس کو تو بالکل چھیڑنا نہیں ہے. سیکنڈ جو ایشو ہے جو ایکوریسی ڈاؤن کر رہا ہے وہ ہے آپ کی ڈیفیکلٹیز، آپ کی جو ایرر، آپ کی غلطیاں. تو کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، ایک لائن میں کوئی ایک ایسا لفظ جو آپ کو سمجھ نہ آ رہا ہو وہ آپ سکپ کر کے اگلا لفظ لکھ سکتے ہیں، ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ غلطی کاؤنٹ نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ اس ورڈ کو غلط لکھ کے آگے جائیں گے، ریڈ لائن جو ہے نا وہ آپ غلطی کی نشاندہی کرتا ہے. جہاں بھی پیراگراف میں ریڈ لائن لگے گی وہ آپ کی غلطی ہے، یہ آپ سمجھ لیں. اگر ریڈ لائن کسی جگہ نہیں لگتی تو وہ آپ کی ٹائپنگ کی غلطی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ دونوں چیزیں آپ نے لازمی اپنے ذہن میں رکھنی ہے. 30 ورڈ پر منٹ مسٹ ہے، اور 90 پلس ایکوریسی جو ہے وہ بھی آپ نے اپنی مسٹ رکھنی ہے، تاکہ آپ لوگوں کا انٹرویو کے لیے جو ایک مطلب کرائٹیریا بنے گا، میرٹ بنے گا. کیونکہ ریٹن ٹیسٹوں کو بھی ملا کے اور آپ کی ٹائپنگ ٹیسٹ وغیرہ کو ملا کے، فزیکل تو ویسے آپ کا تھا نہیں، تو ان چیزوں کو ملا کے جب وہ آپ کا ٹوٹل انگیجمنٹ گے تو وہ آپ کو آگے انٹرویو کے لیے بلائیں گے. ٹھیک ہے. فی الحال تو آپ کو ٹائپنگ کے لیے تو صرف ریٹن ٹیسٹ کے ہی ریلیٹڈ بلا رہے ہیں نا، لیکن جو انٹرویو ہے وہ تمام تر چیزوں کا ایک کمبینیشن ہوتا ہے، تمام نمبروں کو ملا کے تو پھر جس کا جو ہے نا انٹرویو کے لیے بلایا جاتا ہے. تو ٹائپنگ ٹیسٹ کے لیے کوئی اتنا مشکل نہیں آ رہا. ٹائپنگ ٹیسٹ آپ لوگوں نے بالکل ایزی ہو کے جانا ہے. بس ایک پرابلم ہے، وہ میں نے آلریڈی آپ کو بتا دی ہے، کی بورڈ بڑے ٹف ہیں، تو آپ گھر میں بھی وہ کی بورڈ استعمال کریں، اس کی بورڈ پہ پریکٹس کریں جو کہ خراب پڑے ہوں، سخت ترین ہوں، اور آپ کو ٹائپنگ کرنے میں، یعنی کہ آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ آپ جب ٹائپنگ کریں گے نا 4-5 منٹ تو آپ کی انگلیوں کو درد ہونا لگ جائے گا، اتنا سخت ہوگا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ہاں ایک اور چیز، آپ لوگوں میں سے کافی سارے لوگ لیپ ٹاپ پہ بھی ٹائپنگ کر رہے ہوں. خدا کے بندے، لیپ ٹاپ پہ ٹائپنگ نہیں ہوتی. لیپ ٹاپ پہ جو کر رہے ہیں وہ جاہل ترین ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہے. لیپ ٹاپ پہ کبھی بھی ٹائپنگ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. وہ سموتھ کی بورڈ ہوتا ہے. آپ اگر 100-150 ٹائپنگ سپیڈ بھی لیپ ٹاپ پہ بنا لینا، جب آپ دوسرے کی بورڈ پہ جائیں گے آپ 10-15 پہ جا کھڑے ہو جائیں گے، کیونکہ کی بورڈ جو لیپ ٹاپ کا ہے اس میں اور ہارڈ جو مینول کی بورڈ ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں آپ نے لازمی دیکھنی ہے. انشاءاللہ جیسی کوئی اور اپڈیٹ آتی ہے میں آپ لوگوں کو بتا دوں گا. تب تک رہیے خوش. جزاک اللہ خیرن. اللہ حافظ.